Assalamualaikum everyone, welcome to Pharma Health Zone. Today we will have a topic of discussion that what is cough and what are the drugs that are used to treat cough. कंटेंट हमारा यही होगा कि कफ़ की रीज़न्स क्या हो सकती हैं और क्या क्या अंडरलाइन कॉज हो सकते हैं जो कफ़िंग करवाने में हेल्प आउट कराते हैं, और कितने टाइप्स की कफ़ होती है और उस टाइप ऑफ कफ़िंग के अगेंस्ट हम कितनी टाइप के ड्रग्स या कितने टाइप्स के सब्सटेंसेस को यूज़ कर सकते हैं. सो व्हाट इज़ कफ़? कफ़ बेसिकली हमारी बॉडी का और स्पेशली रेस्पिरेटरी सिस्टम का वो मैकेनिज़्म होता है, वो रिस्पॉन्स होता है जब बाहर से कोई भी इरिटेंट, कोई भी डस्ट पार्टिकल, कोई भी जर्म, आइदर बैक्टीरिया, वायरसेस हमारी बॉडी के अंदर एंटर होता है, तो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम उसके अगेंस्ट एक मैकेनिज़्म देता है जो कि हमारी बॉडी के लिए डिफेंसिव मैकेनिज़्म होता है, हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए होता है, ताकि पेशेंट जो है वो मेडिकल केयर जो है सीख करे और जल्दी से अचीव करें. कॉमन कोल्ड या इन्फ्लेमेशन ऑफ द साइनसेस एंड अंडरलाइंग क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिजीज़ेस इसकी कॉजेज़ हो सकती हैं. कुछ केसेस में कफ़ जो है एक इफ़ेक्टिव डिफेंस रिफ्लेक्स होता है कि अगर किसी बैक्टीरिया या वायरस ने हमारी रेस्पिरेटरी सिस्टम पे अटैक कर लिया है तो उसको हम ट्रीट करें और कफ़ जो है उसको सप्रेस किया जाए, ख़त्म कर दिया जाए, इरेडिकेट कर दिया जाए. कफ़ को ट्रीट करने से पहले इसकी आइडेंटिफाई करना कि किस टाइप की कफ़ है और उसके अगेंस्ट हम किस टाइप के सब्सटेंसेस को, किस टाइप की मेडिकामेंट या ड्रग को यूज़ कर सकते हैं, कौन सी टाइप ऑफ ड्रग जो है वो अप्रोप्रिएट होगी इन ट्रीटिंग दैट टाइप ऑफ द कफ़. प्रायोरिटी हमारी यही होनी चाहिए कि सबसे पहले हम कफ़ को जब भी ट्रीट करें तो उसका जो भी अंडरलाइंग कॉज हो, बेशक वो कोई एलर्जन हो, बेशक वो डस्ट पार्टिकल हो, कोई भी जर्म हो, उसको ट्रीट किया जाए. सो हेयर आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ द सब्सटेंसेस जो कि डिफरेंट टाइप ऑफ कफ़ को ट्रीट करने के लिए यूज़ किए जा सकते हैं. दीज में भी एंटीटसिव एजेंट्स, एक्सपेक्टोरेंट्स, एंटीहिस्टामिन्स एंड डीकंजेस्टेंट्स. एंटीटसिव्स हम खुश खांसी हो उसको ट्रीट करने के लिए जो सब्सटेंसेस यूज़ करते हैं उसे कहते हैं एंटीटसिव. इसका बेसिकली मैकेनिज़्म क्या होता है, जो भी कफ रिफ्लेक्स है उसको ये रिड्यूस कर देता है फ्रॉम द सेंट्रल नर्वस सिस्टम, ताकि वो सिग्नल हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम तक आ ही ना सके और कफिंग की सिचुएशन ना हो. नेक्स्ट है जी एक्सपेक्टोरेंट. एक्सपेक्टोरेंट जो है चेस्टी कफ को ट्रीट करने के लिए, प्रोडक्टिव कफ को ट्रीट करने के लिए या बलगमी खांसी, इन सिंपल वर्ड्स उसको यूज़ करने के लिए, ट्रीट करने के लिए यूज़ होते हैं. तो इनका मैकेनिज़्म यही होगा, जो भी फ्लैम हो, जो भी सिक्रेशन होगी, जो भी म्यूकस होगा उसको कफिंग अप करवा देंगे. एंटी हिस्टामिन्स बेसिकली क्या करेंगे, हिस्टामिन के अगेंस्ट काम करते हैं, हिस्टामिन के रिलीज़ को रिड्यूस करेंगे अगर इन केस किसी एलर्जन की वजह से खांसी हुई है. इसमें हमारे पास एग्जांपल्स आ जाती हैं प्रोमेथाजिन एंड डाइफिनहाइड्रामिन. नेक्स्ट क्लास इज़ द डीकंजेस्टेंट. डीकंजेस्टेंट्स क्या करेंगे, कंजेशन को रिड्यूस करेंगे. तो इसमें क्या होता है कि हमारे लंग्स या नोज़ में जितनी भी ब्लड वेसल्स हैं उसको नैरो डाउन या कॉन्स्ट्रिक्ट करवा दिया जाएगा. सो क्लास अगर हम देखें तो फर्स्ट क्लास इज़ द ओपियोइड्स. ओपियोइड्स ऐसी क्लासेस हैं जो कि एडिक्शन कॉज कराती हैं, ड्राउजीनेस कॉज कराती हैं, गनूदगी या बेचैनी की कैफियत कॉज कराती हैं. इसमें हमारे पास एग्जांपल्स हैं कोडीन, डेक्स्ट्रोमिथॉर्फेन एंड गुआफेनिसिन. फर्स्ट ऑफ ऑल इज़ द कोडीन. एज वी नो इज़ एन ओपियोइड. एडिक्शन होगी इससे, और ये बेसिकली हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे एक्ट करती है. सेंट्रल नर्वस सिस्टम फिर हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को ये सिग्नल देता है कि कफिंग अप या कफ को सप्रेस करना है, उसको डिक्रीज़ कर देना है. थेराप्यूटिक इफेक्ट इसका लो डोजेस पे ही अपीयर होना शुरू हो जाता है, और कोडीन इसके साथ साथ कफिंग को ट्रीट करने के साथ साथ इसका एनाल्जेसिक इफेक्ट भी होता है, मीन्स पेन किलर के तौर पे भी यूज़ होती है. नेक्स्ट ड्रग इज़ द डेक्स्ट्रोमिथॉर्फेन. डेक्स्ट्रोमिथॉर्फेन बेसिकली मॉर्फिन का सिंथेटिक डेरिवेटिव है. मॉर्फिन जो कि हमें नेचुरली ऑब्टेन होती है, और इसका भी एंटीटसिव डोज में ही एनाल्जेसिक इफेक्ट, साथ साथ एनाल्जेसिक इफेक्ट पेन किलर के तौर पे भी ये यूज़ होती है. ऑल्दो इट्स एन एडिक्टिव मेडिसिन, लेकिन लो डोजेज़ में इसकी एडिक्शन इतनी नहीं होती. एडिक्शन का क्या मतलब है, बंदा इसका यूज़ टू हो जाता है, ड्रग ऑफ एब्यूज़ है, मिस यूज़ करना शुरू हो जाता है. लेकिन हाई डोजेज़ पे ये पोटेंशियल ड्रग ऑफ एब्यूज़ से कंसिडर किया जाता है, और हाई डोजेज़ पे ये डिस्फोरिया कंडीशन भी कॉज कराता है. व्हाट इज़ डिस्फोरिया? द कंडीशन ऑफ रेस्टलेसनेस, बेचैनी या घबराहट की कंडीशन.
अगर हम दोनों ड्रग्स का कंपैरिजन करें कोडीन और डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन का, तो दोनों इक्वली इफ़ेक्टिव होती हैं कफ की सप्रेशन में। लेकिन अगर हम साइड इफ़ेक्ट पे अगर नज़र डालें तो डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन सम हाउ सेफ़र मेडिसिन है एज़ कम्पेयर टू द कोडीन। सो दीज आर द डिफरेंट ड्रग्स जो कि मार्केट में अवेलेबल होती हैं डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन और कोडीन के नाम से। नेक्स्ट एजेंट इज़ द गुआफेनिसिन। गुआफेनिसिन एक्सपेक्टोरेंट के तौर पे यूज़ होती है। व्हाट डज़ इट मीन कि अगर चेस्टी कफ है, प्रोडक्टिव कफ है, बलगमी खांसी है, तो उस फ्लैम को बॉडी से, रेस्पिरेटरी सिस्टम से कफिंग अप करवाने में हेल्प आउट कराएगी। ये अवेलेबल होती है सिंगल इंग्रेडिएंट फार्मूलेशन की फॉर्म में भी या इन कॉम्बिनेशन विद द कोडीन और डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन। वेंटोलिन हमारे पास एक सिरप है जिसमें गुआफेनिसिन और साल्ब्यूटामोल होती है। इसके अलावा मिकोनाइल एक्सपेक्टोरेंट सिरप है जो कि म्यूकस को ट्रीट करने में यूज़ होता है। नेक्स्ट कैटेगरी इज़ द बेंजोनाटेट। बेंजोनाटेट आर द नॉन ओपियाइड कफिंग एजेंट्स, मीन्स के ये एडिक्शन कॉज नहीं करवाएंगे, इससे ना तो हमें सिडेशन होगी और ये क्या करेंगे, कफ रिफ्लेक्स को सप्रेस करेंगे पेरिफेरल एक्शन के थ्रू। इसका सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे, हमारे ब्रेन पे एक्ट नहीं होगा। इस मेडिकेशन को चूँकि ये टैबलेट की फॉर्म में होती है, कैप्सूल्स की फॉर्म में होती है, तो इसे एज सच लेना होता है, ना तो उसे चबाना होता है और ना ही उसे तोड़ना होता है। ऐसा करने से उसकी इफेक्टिविटी जो है वो लॉस हो जाएगी। बेंजोनाटेट कैप्सूल्स की फॉर्म में अवेलेबल होती हैं 100 mg एज वेल एज 200 mg। सो ये तो थी मेडिकेशंस जो कि कफिंग को ट्रीट करवाने में, उसको सप्रेस करने में यूज़ होती हैं। इसके साथ ही साथ कुछ होम रेमेडीज़ होती हैं जो कि हम नॉर्मली घरों में यूज़ करते हैं कफ को ट्रीट करने के लिए। सो जो इफ़ेक्टिव होम रेमेडीज़ हैं या बेस्ट होम रेमेडीज़ हैं उन्हीं को हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट इज़ फ्लूइड्स। ज़्यादा लिक्विड लेने से क्या होता है कि हमारे गले में जो भी म्यूकस है उसको थिन कर दिया जाता है और वो फंसने की बजाय कफिंग अप के साथ साथ बाहर की तरफ मूव कर जाता है, और स्पेशली वार्म लिक्विड्स सच एज़ ब्रॉथ, यखनी, टी वगैरह की फॉर्म में। कुछ कफिंग ड्रॉप्स हैं वो यूज़ होते हैं और वो क्या करते हैं, हमारे गले को इरिटेशन से बचाते हैं और साथ ही साथ सूदिंग इफ़ेक्ट प्रोवाइड करते हैं। इसमें आ जाती हैं हमारे पास मेंथोल, लेमन, जिंक, विटामिन सी या हनी। नेक्स्ट इज़ द हनी। हनी को बहुत अच्छा एक इंग्रेडिएंट कंसिडर किया जाता है इन ट्रीटिंग द कफ। इसको बेसिकली हमने कैसे यूज़ करना है, वार्म वाटर में इसे ऐड करना है और अगर हम साथ थोड़ा सा लेमन ऐड कर देंगे तो उसके साथ एक्स्ट्रा सूदिंग इफ़ेक्ट आ जाएगा। समटाइम्स घरों में एक कॉमन प्रैक्टिस ये भी हो जाती है कि स्टीम ले ली जाती है। स्टीम से बेसिकली क्या होता है कि हमारे नोज़ और चेस्ट में जो भी फ्लैम होता है, जो भी म्यूकस होता है, उसको अनक्लॉग कर दिया जाता है, उसे थिन कर दिया जाता है ताकि जो भी कंजेशन हो रही होती है उसको प्रिवेंट किया जा सके। नेक्स्ट है जी कुछ नॉन मेडिकेटेड सेलाइन ड्रॉप्स भी होते हैं जिसके अंदर कोई मेडिकेमेंट, कोई एक्टिव इंग्रेडिएंट ऐड नहीं होता। इनका बेसिकली काम यही होता है कि हमारे म्यूकस को रिलीव देते हैं और स्टफ़ी नोज़ इन केस अगर हो जाए तो उसको प्रिवेंट करवाते हैं। इसका बेसिकली नोज़ के अंदर स्प्रे किया जाता है। नेक्स्ट है जी सॉल्ट वाटर। सॉल्ट वाटर के साथ गार्गलिंग करना, गरारे करना, इस केस में क्या होता है, फ्लैम को रिड्यूस कर देता है, बलगम को, और हमारे गले में जितनी भी म्यूकस है उसको कफिंग रिफ्लेक्स के थ्रू बाहर की तरफ एक्सपेल आउट करवा देता है। जिंजर, अदरक को इसके एंटी इन्फ्लेमेटरी इफ़ेक्ट्स की वजह से कफिंग के लिए हम यूज़ कर सकते हैं और इसका एंटी इन्फ्लेमेटरी इफ़ेक्ट है, अगर कोई बैक्टीरिया वगैरह ने अटैक किया है तो हमारे गले को ये सूदिंग इफ़ेक्ट प्रोवाइड करेगा। या जिंजर टी बना के वार्म वाटर में इसको ऐड कर दिया जाए तो इससे भी सूदिंग इफ़ेक्ट आता है, म्यूकस या फ्लैम वगैरह को थिन करके इरेडिकेट करवाया जा सकता है बॉडी से। मोस्ट ऑफ़ द टाइम अगर कफिंग हो तो हमारी प्रायोरिटी यही होनी चाहिए कि होम रेमेडीज़ या ओवर द काउंटर ड्रग को यूज़ किया जाए। अगर कफ ट्रीट नहीं हो सकती तो उस केस में हमें कंसल्ट करना चाहिए, ये गुड आइडिया लेना चाहिए आवर हेल्थ केयर प्रोवाइडर व्हेन टेकिंग एनी मेडिकेशन, वेदर दे आर OTC, ओवर द काउंटर या प्रिस्क्रिप्शन, स्पेशली बिफोर गोइंग देम टू द चिल्ड्रन के केस में हमें कफ मेडिकेशन से बहुत ज़्यादा अवॉइड करना चाहिए। So that was all about the कफिंग मेडिकेशंस एज वेल एज़ द होम रेमेडीज़ जिसको हम यूज़ करते हुए कफ को ट्रीट कर सकते हैं और अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। सो दैट वाज ऑल अबाउट द कफिंग एंड व्हाट आर द अंडरलाइंग काज, व्हाट आर द मेडिकेशंस। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़ टिल द नेक्स्ट वीडियो।